أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امام حسين علیہ السلام فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف میں آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور جیسے آپ جانتے ہیں کہ ہماری گفتگو کا سلسلہ حضرت امام زمانہ علیہ السلام اور مناقب فضائل حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کے عنوان سے گفتگو کا سلسلہ ہم کر رہے ہیں اور ان مخصوص ایام میں جو کہ ایام فاطمیہ ہے اس میں خود کوشش کر رہے ہیں کہ خود حضرت سیدہ سلام اللہ علیہا کی مظلومانہ شہادت اور ان کے فضائل اور مناقب کے عنوان سے گفتگو کی جائے. آج انشاءاللہ العزیز کوشش کریں گے کہ سیدہ کے فضائل اور مناقب کو ہم انشاءاللہ ادامہ دے سکے, اور کل کے پروگرام میں بھی یہی کچھ تھا کہ ہم نے القابات حضرت سیدہ سلام اللہ علیہا کے عنوان سے گفتگو کی تھی, اور آج بھی انشاءاللہ اسی عنوان سے ہم جائیں گے. تو جو ہماری گفتگو ہے خود فضائل اور مناقب حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا, تو یہ ہے کہ اس میں جیسے خود حضرت امام زمانہ علیہ السلام کی وہ معروف قول جہاں فرمایا کہ خود حضرت ہماری جدہ حضرت سیدہ سلام اللہ علیہا ہماری اوپر ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے, یعنی ہم جو ہے وہ تمام دوسرے انسانوں کے لیے اور لوگوں کے لیے اسوہ حسنہ ہے, اور ہماری اسوہ حسنہ ہماری جدہ مظلومہ سیدہ سلام اللہ علیہا ہے. تو یہاں ایک خاص مرکزیت حاصل ہے حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو, اور وہ یہ ہے کہ خود تمام ائمہ اطہار علیہم السلام یعنی رسول اللہ کے 12 نقباء کا سلسلہ خود حضرت امیر المومنین علیہ السلام آپ کے شوہر اور اس کے بعد 9 فرزند 11 فرزند یہ خود جتنے امامت کا سلسلہ ہے وہ سب کے سب منسوب ہے حضرت صدیقۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا سے. یعنی خود جہاں حدیث میں بس اوقات ایک چیز کا تذکرہ ہوتا ہے اور کہتے ہیں کہ مثلا 12 ائمہ جو کہ سیدہ سے منسوب ہے, تو اس میں سے خود امیر المومنین علیہ السلام کو ان 12 میں اس وجہ سے شامل کرتے ہیں چونکہ, اور یہاں پر وہ اشکال بھی کرتے ہیں, مخالفین اشکال بھی کرتے ہیں کہ خود حضرت امیر المومنین علیہ السلام تو شوہر تھے اور باقی 11 ہوتے ہیں تو 12 کا تذکرہ کیوں ہے. تو بات یہ ہے کہ عربی کا قولیہ قاعدہ ہے کہ جہاں غالب ہوتی ہے تو غالب کو جو کم ہوتے ہیں ان کے اوپر فوقیت دی جاتی ہے اور ان اسی کے ساتھ ہی شمار کیا جاتا ہے, چونکہ 11 کا عدد ظاہر ہے کہ اوپر غالب ہے, تو اس وجہ سے کہتے ہیں کہ 12 ائمہ کی والدہ, جہاں بعض روایات میں اس قسم کا ملتا ہے اور اہل تسنن کی کتابوں میں بھی ہے, تو اس میں یہ ہے کہ 11 ائمہ سیدہ کے فرزندان ہیں اور ایک جو ہے جو کہ ولی اللہ ہے حضرت امیر المومنین علیہ السلام آپ علیہ السلام کا شوہر ہے. تو ایک خاص مرکزی نقطہ ہے سیدہ سلام اللہ علیہا, یعنی جہاں رسول اللہ کے دور میں خود آپ کے فضائل اور مناقب معروف ہوا کرتے تھے, اور حتیٰ یہاں تک ملتا ہے کہ سیدہ نے باقاعدہ ایک کتاب تالیف کی تھی جس کو صحیفہ فاطمیہ کہا جاتا تھا, جس طریقے سے صحیفہ علویہ میں حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے جو چیزوں کو جن تفاسیر کو اور جن چیزوں کو ان کو جمع فرمایا تھا, اسی طریقے سے سیدہ کی بھی ایک کتاب تھی اور وہ تھی صحیفہ فاطمیہ. تو صحیفہ فاطمیہ جو ہے وہ صحیفہ علویہ اور صحیفہ فاطمیہ دونوں حضرت بقیت اللہ العظم امام زمان علیہ السلام کے ہاتھ میں ہیں, تو یقیناً آج کے دور میں چونکہ ظاہر ہے اور یہ کتابیں چلتی بھی آ رہی تھیں, یعنی خود معصومین علیہ السلام کے دور میں جہاں مثلا امام صادق علیہ السلام روایت کو نقل کرتے ہیں, تو بسا اوقات ایسا بھی ہوتا تھا کہ کوئی نہ کوئی سوال بھی کر دیتا تھا کہ مولا کیا اس کی کوئی دلیل بھی ہے, تو حضرت مثلا امام جعفر صادق علیہ السلام صحیفہ فاطمیہ یا صحیفہ علویہ کو اٹھا کے اس میں سے عبارت پڑھ کے سنا دیتے تھے کہ ہاں یہاں پہ لکھا ہوا ہے, جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ یہاں سے ہے. تو وہ تمام کے تمام چیزیں جو تھی وہ وہاں جمع ہو چکی تھی, اور یہی جو دوسرے جو یہ ناسبی لوگ جو اشکال کرتے ہیں کہ ہمارے بعض روایات میں جیسے لکھا ہے کہ قرآن کی آیت زیادہ تھی,
तो वो कुरान की आयत भी कोई ये आयत नहीं, ये तो जो अल्लाह की तरफ से आई है ये तो इसी शक्ल में है, न कमी है न ज़्यादा है। शिया मज़हब कोई तहरीफ कुरान के कायल तो नहीं है, लेकिन वो चीज़ें जो रिवायात और अहादीस जो सहीफ़ अलविया या सहीफ़ फातिमिया में लिखे गए थे, तो उसमें से यकीनन वो चीज़ें जो है बाज़ रिवायात में वारद है, जो कि जब हज़रत की खिलाफत, हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की खिलाफत को गसब कर लिया गया, तो ये किताब जो है उस दौर तक चलती आ रही थी, लेकिन फिर जो है चूँकि वहाँ हदीस थे तो ये लोग हदीस के मुनकर हो गए, और बात जो है यहाँ तक कि वो किताब हज़रत वापस ले गए और उम्मत से ये एक अजीम सरमाया जो है वो उम्मत ने बहरहाल नुकसान हो गया उम्मत का। लेकिन यह है कि जहाँ बात होती है वो ख़ुद हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम बेहतर जानते थे, वगरना जब ख़ुद हज़रत की खिलाफत ज़ाहरी खिलाफत आती है तो उस दौर में भी उनको देखाया जा सकता था, लेकिन उनको मख्फी रखा गया और ये सिलसिला जो है तमाम आइम्मा के पास विरसी तौर पर यह किताब जो है पहुँचती आ रही थी और उनसे जो है इस्तेफादा किया जाता था। तो अर्ज़ी है कि जहाँ ख़ुद हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा की बात है, तो ख़ुद फ़ज़ाइल और मनाक़िब जो ख़ुद रसूलुल्लाह के दौर में और उसके बाद जो है बाकी आइम्मा ने फ़ज़ाइल जो पढ़े वो कोई एक दो नहीं है कि जिसके ऊपर हम गुफ्तगू कर सके, बल्कि सैकड़ों चीज़ें हैं, सैकड़ों अहादीस है। और कल के प्रोग्राम में भी आप जिस तरीके से समात कर रहे थे कि क्या ज़बरदस्त फ़ज़ाइल हज़रत सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की शान में नाजिल हुए, और सबसे बड़ी बात यह है कि ख़ुद यहाँ सूरह कौसर में इन्ना आतैनाकल कौसर उसकी तफसीर में भी यह है कि यहाँ भी कौसर से मुराद हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा है, कि जो रसूलुल्लाह के फ़र्ज़ंद जब दुनिया से चले गए तो लोगों ने यह कह दिया कि रसूलल्लाह जो है वो अबतर हो गए, यानी उनके अब बच्चे नहीं रहे, उनका कोई वारिस नहीं रहा, और उसके बाद रसूलल्लाह की शिकायत ज़ाते बारी ताला के हुजूर, और वहाँ से ये आयत नाजिल हुई कि हमने आपको कौसर अता कर दिया, और जो लोग आपको कहते हैं कि अबतर है वो ख़ुद जो है वो अबतर हो जाएंगे। तो ये एक ख़ास फ़ज़ाइल है सैयदा के यहाँ कौसर, और फिर बहुत सारी तफसीर भी हुई और किसी ने कहा कि यहाँ मुराद ये है कि तमाम की तमाम नस्लें जो है वो ख़त्म हो जाएगी, और नस्ल में किसी को अंदाज़ा नहीं होगा, लेकिन जो फ़ातिमा की नस्ल है वो जो है बड़ी। और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह आप देखते हैं कि चाहे कोई भी मुल्क है, किसी मुल्क में भी बहुत सारे जो जहाँ है जज़ीरे अरब है या पाको हिंद है, तो सादात जो है वो फ़ख्र करते हैं हज़रत सिद्दीक़तुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा के औलाद होने पर। यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं और इंशाल्लाह अगली सेगमेंट में हुज्जतुल इस्लामुल मुस्लिमीन आली जनाब उस्ताद मौलाना सैयद ज़रगम हैदर रज़वी साहब के खिदमत में इंशाल्लाह रहेंगे, और इंशाल्लाह बहस को इदामा देंगे। यहाँ आप इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की दुआ को समाप्त करते हैं। इलाही अज़मल बला وبرح الخفاء وانكشف القطاع وانقطع الرجاء وضاقت الأرض وبنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على الذين فرضت
علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا غريبا كلمح البصر أو هو أقرب كلمح البصر أو هو اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان صاحب الزمان الغاوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين محمد وآله الطاهرين دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور اس وقت آپ امام زمان علیہ السلام کی دعا کے خوبصورت کلمات کو ملاحظہ فرما رہے تھے. پروگرام کے سیگمنٹ میں ہم حاضر خدمت ہے آج ہاں کے ہمارے معزز مہمان حجت الاسلام المسلمین عالی جناب مولانا سید زرغام حیدر رضوی صاحب قم المقدسہ سے انشاءاللہ العزیز قبلہ کے خدمت میں رہیں گے اور سوالات کا سلسلہ انشاءاللہ جاری رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبلہ خیریت سے ہے انشاءاللہ, طبیعت مزاج پہ خیر ہے؟ جی الحمدللہ اولاً وآخراً. الحمدللہ الحمد للہ. سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کے نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آج دوسرے دن بھی ہمیں آپ نے شرف بخشا کہ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں رہ سکے. ہم بھی سب سے پہلے خداوند متعال کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے اس عبادت میں آپ کے ہمراہ اس بندے کو شامل کیا, اور اس کے بعد تمام ناظرین کرام کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ لوگ اس پروگرام کو بہت ہی غور و خوض کے ساتھ سن رہے ہیں اور عمل کرنے کی کوشش.
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। किबला मैं वक्त को ज़ाया किए बग़ैर, चूँकि वक्त मुख्तसर है, सवालात का सिलसिला आपकी खिदमत में शुरू करना चाहूँगा। और मेरी ख्वाहिश यह है कि कल जो आख़िरी सवाल हमने अलकाबात हज़रत सैयदा के मुतालिक आपकी खिदमत में आखिरी सवाल किया, लेकिन फिर चूँकि वक्त जो है वो कम था तो मैं उसी सवाल को दोबारा दोहराऊँगा ताकि मज़ीद उनकी उस सवाल के ऊपर गुफ्तगू की जा सके। और अलकाबात में से एक लकब जो सैयदा की आलिमा है, तो इस उनवान से मैं सवाल कर रहा था और आज फिर वही सवाल आपकी खिदमत में दोहराऊँगा कि अलकाबात में से एक लकब आलिमा है, और इसमें ये भी आप बयान फरमाएं कि क्या सैयदा के पास इल्म लदूनी था और क्या लोग जो है वो सैयदा के पास अपने सवालात लेके आते थे, इस पर अगर एक मजीद वजाहत हो जाए। देखिए, मैंने कल भी अर्ज किया था कि सैयदा की साफ मुकदस वो है, चूंकि आप बज़ातु रसूल हैं, तो जिस तरीके से अल्लाह ने अपने रसूल को इल्म लदुन्नी अता किया था, जिस तरीके से जुज़ रसूल अल्लाह ताला ने अपने नजदीक से इल्म लदुन्नी अता किया था। लेकिन मैं नाज़रीन के लिए थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि इल्म लदुन्नी है क्या। जी, एक कलमा लदुन्नी दो कलमों से मिलकर बना है, एक लदुन और एक या निस्बत जो इसके अंदर है। जी, लदुन के आए नजदीक और करीब। सही। और या निस्बत जो है ये इशारा कर रही है खुदा की तरफ, यानी वो इल्म जो खुदा की तरफ से उसके बाज बंदों को अता होता है। सही। बेदून वास्ते। सही। उसमें वास्ते की जरूरत नहीं है कि जिब्रील आमीन आ रहे हैं या दूसरा फरिश्ता आ रहा है वो तालीम दे रहा है, नहीं जी। ये इल्म लदुन्नी है जो ऐसा इल्म है कि अल्लाह ताला बेदून वास्ता इंसान के पर उस इल्म को नाजिल फरमाता है। सुभान। बीबी सैयदा जो है चूंकि बज़ातुर रसूल भी थी जी, और इसके अलावा जो आपके ज़ाती फ़ज़ाइल है, नूरानियत है और बुलंदी किरदार है, सैयदा निसा होना है, इन सब चीज़ों को और सिफातों को मुलाहिज़ा करके अल्लाह ताला ने आपको इल्म लदुनी अता किया था। सुभान। इसकी एक दलील मैंने कल पेश की थी कि हमारे और आपके पास जो इमाम जी इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, वल्लाहि लकद फतमहल्लाहु बिलइल्म फिल मीसाक। अल्लाह अकबर। खुदा की कसम, मेरी जद्दा सैयदा को अल्लाह ताला ने दुनियावी उलूम के हुसूल से जुदा कर रखा था। सुभान अल्लाह। आज रोजे मीता अल्लाह रोजे मीसाक ही खुदा का फैसला ये था कि मेरी कनीज एक खास दुनिया में जाने के बाद किसी से इल्म हासिल ना करे। सही। दूसरी चीज ये मैंने अर्ज किया था, चूंकि बीबी सैयदा चहारदा मासूमीन में से हैं और ये चहारदा मासूमीन हुज्जतुल्लाह है। सही। और इनकी इताअत अल्लाह की तरफ से बंदों पे फर्ज है। बेशक। और इन्हीं से सूरह नहल की ईसाए करीमा में सवाल पूछने का हुक्म नाजिल हुआ था, फसअलु अहलज़्ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, अगर तुम जाहिल हो नहीं जानते हो या तुम्हारा सवाल किसी जरूरत के लिए है जी, तो आओ अहले जिक्र से सवाल करो। सुभान अल्लाह। मैंने अर्ज किया था कल कि जिक्र से मुराद ज़ात पैगंबर है। बेशक। तो अहले जिक्र से मुराद अहले बैत पैगंबर मुराद है। बेशक। और अहले बैत पैगंबर सबसे ज्यादा पैगंबर से नजदीक और करीब नसबी एतबार से बीबी सैयदा है, लिहाजा कुरान की इस आयत ने हुक्म दिया कि बीबी सैयदा से अपनी जहालत को दूर करो, उनसे सवाल करो और जहालत को दूर करो। यकीन। और हकीकत हाल यही है जी, इसी दरवाजे पर हर किस्म के साइल आते थे, चाहे वो मादी साइल हो या मानवी साइल हो।
सही मादी साइल यानी जिन्हें रोटी की जरूरत होती थी, जी कपड़े की जरूरत होती थी, मकान की जरूरत होती थी, ये भी आपके दरवाजे पे आते थे, और जिनको इल्म की जरूरत होती थी, रवायतों की जरूरत होती थी, जी वो भी बीबी सईदा के दरवाजे पर ज़माने रसूल में भी आती थी। अल्लाह सिर्फ बाद रसूल वो लोग आते हो, नहीं, ज़माने पैगंबर में भी मादी साहिल भी मानवी साहिल भी आपके दरवाजे मुकद्दस पर आते थे। इसकी दलील जो है कुरान करीम सूरह हलता की यही आयत है, इसमें अल्लाह ने कहा वयुतइमूना अत्तआमा अला हुब्बिही मिस्कीनन वयतीमन वअसीरा। सुभान अल्लाह, ये घराना वो है और ये दरवाजा वो है, इस घर के रहने वाले वो हैं कि अल्लाह की मोहब्बत में खाना खिलाते हैं किसको, मिस्कीन को और यतीम को जी। और असीर को, बेशक ये यतीम मिस्कीन असीर जो खाना खा रहे थे दर सैयदा से जी। ये मादी साहिल थे, सही। अब आइए मानवी साहिल भी आपके दरवाजे पर आते थे, सही। जनाबे सलमान हैं, जनाबे अबू जर हैं जी, जनाबे मिर्दान हैं, जनाबे अम्मार हैं, इसी तरीके से जनाबे जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी हैं, जनाबे अबू जर गफारी हैं, इस किस्म के असहाब जो इस दर के अहल को पहचानते थे, इस दरवाजे पे नजर आ, सही। और कूमी, देखिए अब सारी इल्मी वैसे मैं नहीं लाऊंगा सारी रवायतों को जी। सिर्फ एक रवायत जो हदीस किसा की शक्ल में जी। हमारे यहाँ राइज है, हम हद अकल शबे जुमा हदीस किसा को पढ़ते हैं जी। तो ये हदीस किसा की रवायत किसने की है, हजरत जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी ने, सही। तो रसूल के सहाबी थे, बिल्कुल। और ये रवायत किससे की है, अन फातिमा, अन सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बीबी सैयदा और फातिमा से डायरेक्ट जनाबे जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी ने हदीस किसा को नकल किया है। गरज बीबी सैयदा अहले जिक्र में से सबसे अहम पद वो हैं जो रसूल इस्लाम से नसबी एतबार से सबसे ज्यादा करीब हैं, और बहुत से मवारिद हैं, सिर्फ एक मौरिद जो वाकई की शक्ल में है जी। मैं नाजरीन के सामने पेश करना चाहता हूँ, बिस्मिल्लाह, कि आपके दरवाजे पर मानवी साहिल अपने अपने सवाल को लेकर आते थे। रवायत में है कि एक खातून थी, वो खातून बीबी सैयदा के घर आती है और एक सवाल करती है, सही। बीबी सैयदा ने उसको जवाब दिया, वो खातून घर के बाहर गई और जवाब को भूल गई, सही। फिर दोबारा घर के अंदर आती है जी। फिर बीबी सैयदा से सवाल किया, बीबी सैयदा ने फिर जवाब दिया जी। वो खातून बाहर जाती है, फिर जवाब को भूल जाती है, फिर आती साहेब मुनियतुल मुरीद जी, जैनुद्दीन इब्ने नूरुद्दीन शहीद सानी जी। ये लिखते हैं कि ये खातून 10 मर्तबा बाहर गई और 10 मर्तबा अंदर आई और बीबी से सवाल किया, आखिर में शर्मिंदा होके कहने लगी जी, बीबी सैयदा मुझे माफ कर दीजिए, मैं एक कुंद ज़हन और कुंद हाफिजा खातून, सही, मेरी सलाहियत जो है ज्यादा कभी नहीं है, इसलिए मैं बार बार जवाब को भूल जाती हूँ, और चूंकि ये सवाल मुझसे एक दूसरी खातून ने किया, सही, मैं नहीं चाहती अमानत में खयानत हो, मैं चाहती हूँ मतला सही सही उस तक मुंतकिल हो जाए जी। लिहाजा मैं बार बार आपके पास आती हूँ, सवाल करती हूँ, मैं आपको जहमत देने के लिए माजरा चाहती हूँ। तो बीबी सैयदा ने मुस्कुरा के जी कि तू क्यों माजरत चाहती है, तू जितनी मर्तबा मुझसे सवाल कर रही है जी उतनी मर्तबा मेरी गर्दन पर हक पैदा कर रही है। सादे अल्फाज में कहूं बीबी सैयदा ये कह रही है, जितनी मर्तबा तू सवाल कर रही है जी, मैं तू मेरे ऊपर एहसान कर रही है, मैं जवाब देकर तेरे ऊपर एहसान नहीं कर रही है, सही। और कीजिए, यहां से साबित ये होता है जिस तरीके से
इल्म रसूल बीबी सैयदा के पास था, इसी तरीके से अखलाक रसूल भी बीबी सैयदा के पास था। सुभान अल्लाह। वरना आम तरीके से किसी मौलवी या आलिम से जब एक दो मरतबा सवाल हम कर लेते हैं तो आखिर में वो झल्ला जाता है जी बिल्कुल, और डांटने लगता है, भैया बस हो गया, एक मरतबा पूछा, दो मरतबा पूछा, तीन मरतबा हो गया। यकीन नहीं, बीबी सैयदा गुस्सा नहीं हुई जी, बल्कि बरअक्स इसके उसकी दिलजोई आपने इस तरीके से की, ऐ खातून डर मत, घबरा मत, माजरत मत कर, जो तू सवाल कर रही है इस सवाल के जरिए तू मेरे ऊपर एहसान कर रही है, अल्लाह मैं जवाब देकर तुझ पर एहसान नहीं कर रही हूँ। अल्लाह। खातून ने घबरा कर वो किस तरीके से बीबी सैयदा, तो बीबी ने फरमाया तू जितनी मरतबा मुझसे सवाल करती है जी। और मैं तेरे सवाल का जवाब देती हूँ, उतनी मरतबा अल्लाह ताला जन्नत में मेरे दर्जात को बुलंद कर देता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और यहाँ से बीबी सैयदा की ये अखलाकी सिफत हम सब के लिए नमूने अमल है। बेशक। और उलमा ने बयान किया और रवायात में भी वारिद हुआ, किसी साइल की मुश्किल को हल करना, चाहे वो मादी मुश्किल हो या मानवी मुश्किल हो, इसका सवाब 70 हज और 70 उम्र मकबूदा से ज्यादा है, नमाज शब से ज्यादा है। बेशक। और इसी तरीके से एक साल के रोजा रखने से अफजल है, क्योंकि इस जवाब के जरिए से सामने वाले की मुश्किल हल हो रही है। बेशक। खुलासा ये कि आप चूंकि बज़ातुर रसूल थी, आप खुदा की कनीज़े खास थी, लिहाजा आपको अल्लाह ताला ने अपने नजदीक से इल्म दिया था जी, जिस इल्म को इल्म लदुन्नी कहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूबसूरती से क़िबला आपने वजाहत फरमाई। एक अलकाबात का जो सिलसिला जारी है और आप एक एक लकब पे बड़ी खूबसूरती से आप वजाहत फरमा रहे हैं। एक लकब जो हज़रत सैयद सलामुल्लाह अलैहा का है वो है नूरिया, तो इस उनवान से ये भी मैं एक सवाल करना चाहूँगा कि नूरिया जो है इसकी क्या वजाहत है, और ताकि ये भी वाज़े हो जाए ये मतलब, तो इस पर भी अगर एक वजाहत हो जाए लकब नूरिया पर। जी, मैं सिलसिले में अर्ज करूं कि बीबी सैयदा के जो बहुत से अलकाब हैं जी, उन अलकाब में से एक अहम लकब नूरिया है जी, और इस लकब के सिलसिले में अल्लामा मजलिसी बिहारुल अनवार में लिखते हैं, सही, वयुकाल लहा फि समाए अन्नूरियतुस्समाविया। वो लिखते हैं कि बीबी सैयदा को आसमान पर नूरिया समाविया कहते हैं, अल्लाह अल्लाह, यानी आसमानी नूर जी। और आप चूंकि खिलकत के एतबार से भी नूर थी, और ये नूर जो है आपके वजूद में उतरा हुआ था, आप अहले दुनिया के लिए भी नूर थी, अहले आखिरत के लिए भी नूर थी। सुभान अल्लाह। देखिए अल्लाह ताला ने अपने वजूद को इस तरीके से साबित किया और जाहिर किया कि कुरान करीम की आयत करीमा है कि अल्लाह हो नूरु समावाते वल अर्ज, मसलो नूर ही मिश्कातिन इलाक जी। अल्लाह ने अपनी जात को नूर कहा है, बेशक, कि याद रखना कि अल्लाह तमाम आसमानों और जमीन का नूर है, और रवायतों में और बिलखास दुआ में भी बाज अदिया में भी वारिद हुआ है कि अंता अंता नूरु समावाते वल अर्ज, सही, या मसलन दुआ कुमैर में हम पढ़ते हैं या नूरो या कुद्दूस जी, तो ज़ात परवरदिगार जो है नूर है जी, नूर के माना है अर ज़ाहिर बिनफ्से ही वल मुज़हिर लिगैरे, सही, नूर उस चीज कहते हैं जो खुद भी जाहिर हो जी और दूसरे को भी जाहिर कर देता है जी, जो खुद भी नूरानी हो और दूसरे को भी नूरानी कर दे। बेशक। देखिए नूर की दो किस्में हैं, एक नूर मादी होता है जी और एक नूर मानवी और रूहानी होता है, सही,
नूर मात्र जिसको हम फिजिकी एतबार से देख सकते हैं, सही, मसलन सूरत का नूर है जो हमको रोशनी दे रहा है जी, वो भी जाहिर भी है मुजहिर भी है जी, बिल्कुल खुद भी रोशन है और चीजों को भी रोशन कर देता है, बेशक बिल्कुल। इसी तरीके से बल्ब है, मरकरी है, ट्यूबलाइट है, ये सब मादी नूर है, सही, लेकिन मानवीय नूर क्या है जिस जो हमारे वजूद बातिनी को रोशन करता है, वो है इस्लाम का नूर, ईमान का नूर, बिल्कुल, तौहीद का नूर, रिसालत का नूर, बिल्कुल, ये वो चीजें हैं जो बातिनी नूर कहलाती हैं। चुनांचे देखिए, एक मुसलमान इंसान जब होता है जी, तो उसके अंदर नूर इस्लाम आ जाता है, सही। इसी को कुरान ने कहा, अफमन शरहल्लाहु सदरहु लिलिस्लाम फहुवा अला नूरिम मिन रब्बे जी, क्या अल्लाह ने उस शख्स के सीने को इस्लाम के लिए नहीं खोला, और अगर इस्लाम उसने कबूल कर लिया है, उसका सीना इस्लाम के लिए खुल गया है जी, तो फहुवा अला नूरिम मिन रब्बे, सुभान, तो वो अपने परवरदिगार की तरफ से नूर पर है जी, या तो उसका वजूद नूर इस्लाम से मुनव्वर है, बेशक। इसी तरीके से ईमान भी नूर है, चूंकि ये रवायत बहुत मशहूर है, बिल्कुल, कि फइन्नहु यनज़ुरु बिनूरिल्लाह, ये मोमिन वो होता है जो नूर खुदा की तरफ से देखता है, नूर खुदा के वसीले से देखता है। देखिए, आम नूर के वसीले से जब हम देखते हैं तो इंसान का जाहिर दिखता है, बातिन नहीं दिखता है जी, बिल्कुल। लेकिन अगर नूर खुदा के वसीले से देखा जाए, सही, तो जिस तरीके से इंसान का जाहिर दिखता है उसी तरीके से इंसान का बातिन भी दिखता है, यकीनन। तो जी, इस्लाम भी नूर है, ईमान भी नूर है, तौहीद भी नूर है, रिसालत भी नूर है, और मोमिन मुस्तकिल इन्हीं नूर के दरमियान रहता है, सही। चुनांचे अमीरुल मोमिनीन हजरत अली अलैहिस्सलाम अपने एक नूरानी बयान में इरशाद फरमाते हैं जी, कि मोमिन पांच नूरों के दरमियान रहता है, हमेशा मोमिन के साथ पांच नूर रहते हैं जी। चुनांचे रवायत इस तरीके से है कि अल मोमिनो यतकल्लबो बिखम्सते अनवार, सही, मोमिन पांच नूरों के दरमियान मुतकल्लिब रहता है, सही, कभी इस नूर में रहता है, कभी उस नूर में रहता है, दरस पांच नूरों के दरमियान रहता है। फिर मौला वजाहत कर रहे हैं उसका नूर क्या क्या है जी, वो पांच नूर क्या है। मौला फरमाते हैं, मद खलहू नूर, मोमिन का किसी चीज में दाखिल होना नूर है जी, व मखरजहू नूर जी, किसी चीज से निकलना मोमिन का ये नूर, भी नूर के साथ होता है, सही, व इल्मुहु नूर, मोमिन का इल्म नूर होता है। देखिए, नूर है मानवी जी, इल्म जी, जो है नूर है मानवी है जी, व कलामुहु नूर, जिस तरीके से उसका इल्म नूर होता है उसी तरीके से उसका कलाम भी नूर होता है, सही। फिर रवायत का आखिरी जुमला, व मंजरहु यौमल कयामत इलन नूर, ये चार नूरों के दरमियान इस दुनिया में रहता है जी, इसका मदखल नूर है जी, इसका मखरज नूर है, सही, इसका इल्म नूर है जी, इसका कलाम नूर है, लिहाजा रोज कयामत इसकी निगाहें भी नूर की तरफ होंगी। सुभान अल्लाह, सुभान, यह है एक आम मोमिन की नूरानियत और उसकी अजमत। बेशक, आइए अब हम देखते हैं उस नूरानी खातून का मर्तबा क्या होगा, सही, जिसकी इल्कत नूर है, जिसकी विलादत नूर है जी, अल्लाह अकबर, जिसका आना नूर है, बेशक, जिसका बाबा नूर है जी, जिसका शौहर नूर है, सुभान, जिसके बच्चे नूर हैं, बेशक, और जिसकी नस्ल के आइम्मा नूरुन अला नूर है, अल्लाह अकबर, बेशक बेशक। इसीलिए एक बहुत बड़े मुअर्रिख जी, जो वाइज तेहरानी के नाम से मशहूर थे जी, उन्होंने बीबी सैयदा के फजाइल को बयान दो मिसरों में इस तरीके से किया जी, वो कहते हैं कि वहिया फानियो अहमद व अहमदो असरहा, अल्लाह वहिया तुरुक तौहीद फी अरसातेहा, सुभान, कहते हैं
यदा को पहचानो, क्यों वहिया सानियो अहमद व अहमद असरेहा। अल्लाह, चूंकि यदा सानिये अहमद है जी, सानिये मोहम्मद है जी, फिर वो कहते ना कि फकत सानी है वो अहमद व असरेहा जी, बल्कि खुद अपने जमाने की मोहम्मद और अहमद है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक बीबी ज़ैनब के बारे में कहते हैं जी कि बीबी ज़ैनब सानिये ज़हरा थी जी जी। गाजी अब्बास के बारे में कहते हैं गाजी अब्बास सानिये अली थे जी, लेकिन बीबी सैयदा वो थी सानिये मोहम्मद थी, सुभान सानिये अहमद थी। अल्लाह, इसीलिए अल्लाह किसी ने लिखा वयुकालु लहा फिस्समाए अन्नूरियतुस समाविया। अल्लाह अकबर, बीबी का एक आसमान पर नूरिया समाविया है। बेशक, यह खुलासा उस चीज का तो आपने सवाल किया कि आपको नूरिया क्यों कहते। बेशक बेशक किबला, तकरीबन वक्त भी हमारा ख़त्म हो रहा है, 2 मिनट का वक्त है, तो इसमें जो है मोमिनीन के लिए अगर कोई पैगाम है या कोई मैसेज है तो ये 2 मिनट भी हाथ से हम न जाने दें, और कोई मैसेज है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के ज़रिए से इंशाल्लाह मोमिनीन समाप्त कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी देखिए, चूंकि अय्याम फातिमिया चल रहे हैं जी और बीबी सैयदा के अय्याम हैं, लिहाजा जो मैंने कल हदीस पढ़ी थी तौफीए शरीफ की जी, कि इमाम जमाना अल्लाह ताला फरजहु शरीफ फरमाते हैं ली फी इब्नते रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, अल्लाह अकबर, मेरे लिए बिनते रसूल की जिंदगी नमूने अमल है जी, यानी आपकी इबादत, आपकी इताते खुदा जी, आपकी सदाकत जी, आपकी शुजात, आपका इल्म जी, आपका बुलंदी मर्तबा, ये सारी चीजें इमाम जमाना के लिए जिस तरीके से नमूने अमल है, बेशक इसी तरीके से चूंकि इमाम जमाना हमारे वक्त के इमाम है, बेशक लिहाजा हमको भी चाहिए कि हम अपने आप को अहले बैत के रंग में ढालें जी। हम अहले बैत तो नहीं बन सकते जी, हम उन जैसी आदत और इताअत खुदा भी नहीं कर सकते, यकीनन जैसे कि अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम मुझ जैसे नहीं बन सकते हो इबादतों में, लेकिन इबादतों में मेरी मदद करो, वरा को अख्तियार करो जी, तक्वा इलाही को अख्तियार करो, बेशक लिहाजा खुदावंद मुताल से दुआ करते हैं खुदाया हम सब को सीरत अहले बैत पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, इलाही आमीन, और हम सब की आकिबत बखैर फरमा, इलाही आमीन, हम सब का शफी बीबी सैयदा को फरमा, इलाही आमीन, वाखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। किबला, आपके नहायत ही ममनून और मशकूर है, अल्लाह आपके तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए, बहुत खूबसूरत गुफ्तगु फरमाई और दुआ आपने नहायत ही खूबसूरत और जाम दुआ फरमाई। मौला आपको सलामत रखे करबला मुकद्दस, हमें आपकी तरफ से यकीनन नायब ज़ियारा और दुआगो हैं, और आपसे भी इल्तिमास से दुआ करते हैं, चूँकि आप शहर मुकद्दस कुमुल मुकद्दसा में आप तशरीफ़ फरमा है तो हमारे लिए इंशाल्लाह दुआ फरमाएंगे, और इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे, इल्तिमा से दुआ, फ़ी अमानिल्ला, खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। जी ये थे हमारे साथ उस्ताद हुज्जतुल इस्लाम अल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद ज़रगम हैदर रज़वी साहब, बहुत खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई, आलम बामल शख्सियत है और नहायत ही दकीक नुकात पे इन्होंने इशारा फरमाया, और ख़ुद सैयदा के खूबसूरत फ़ज़ाइल भी हमने समात किए। यहाँ पर जो है एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और कलाम मासूम अलैहिस्सलाम से इंशाल्लाह मुस्तफीद होते हैं।
हाजिर खिदमत है आपकी खिदमत में। और यहाँ पे जो है हमारी गुफ्तगू जो है वो दिन जो है इसमें गुफ्तगू का सिलसिला हज़रत सिद्दीकतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा है। और यकीनन एक ख़ास रब्त है इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम और सैयदा का। अवलन ये कि जहाँ पर रसूलुल्लाह की हदीस है कि फरमाया कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम यानी हज़रत इमाम महदी मौऊद अजलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ नस्ल फ़ातिमा में से होंगे, यानी ये एक ख़ास इस तरीके से मुअर्रफ़ी करना इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की, ये काबिल गौर नुक्ता है कि जहाँ कभी रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि वो मेरी औलाद से होंगे और कभी जो है वो कहते हैं वो नस्ल फ़ातिमा में से होंगे, अलबत्ता नस्ल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से भी ये तशबीहात दिए गए। ये सब अपनी जगह पर, लेकिन जहाँ नस्ल फ़ातिमा में से इस चीज़ को वाज़े कर रहे हैं तो ये है कि ये एक ख़ास रब्त है और एक ख़ास नुक्ता है और एक ख़ास गौर व फ़िक्र की जगह है कि जहाँ लोग जो है वो बहुत सारे लोग जो कि महदवियत का दावा भी कर चुके थे लेकिन इत्तेफाक़ ऐसा हुआ कि वो नस्ल फ़ातिमा में से नहीं थे, तो ये पहले से ही रसूलुल्लाह जवाब दे रहे हैं। और ख़ास शहादत हज़रत सिद्दीकतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा इसका भी इमाम के साथ रब्त है, चूँकि ज़ाहिर है कि हमारे एतकादात में से एक अकीदा अकीदा रजअत है और रजअत में वही कातिलीन जो है उनसे जो इंतकाम लेने वाले हैं वो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। और जितने लोग मुसीबत ज़दा हो चुके हैं और जितने लोगों पर मजालिम हुए हैं उन सब के यकीन मुंतकिम जो है वो हज़रत बकियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। और इसी तरीके से हज़रत सिद्दीकतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की मज़लूमाना शहादत और उनके वो कातिलीन जिन्होंने जुल्म किए यकीनन वो भी इमाम के ज़ुल्फ़कार से और इमाम की तलवार से नहीं बचेंगे। तो ये एक ख़ास दिन है और हमारी ज़िम्मेदारियाँ भी है, यानी ख़ुद ये मज़लूमियत इसमें हमारी ज़िम्मेदारी ये है कि अगर आपने गौर किया हो तो मुहर्रम के आयाम लोग आराम से मनाते हैं और ये कदीमुल आयाम से ये सिलसिला चलता रहा, लेकिन जब सैयदा की बात आती है तो वहाँ पे थोड़ी सी मुश्किलात हो जाते हैं। और मुश्किलात ये है कि कुछ लोगों का ख्याल ये है कि चूंकि ये इख्तलाफ का सबब बन रहा है और इसमें बहुत सारे मसाइल हैं, तो जी उनके लिए जवाब यही है कि किसी की दीन की इहानत करना ये तो देखिए मज़हब शिया में दुरुस्त नहीं है, किसी की दीन की इहानत नहीं करनी चाहिए। मासूम ने भी फरमाया है कि किसी के गलत खुदा को गलत न कहो, ऐसा ना हो कि वो आपके सच्चे खुदा की तौहीन कर दे और बात करें, लेकिन यह है कि हकायक को लोगों तक पहुंचाना ये हमारी ज़िम्मेदारी है। बैनुल हरमैन दुआगो हैं हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए। अल्लाहुम्मा अज्जिल लवलिय कल फरज।